नमस्कार दोस्तों, एक नए दवे पे बनाने वाला था आज की बात। कफ सिरप है। इसके ऊपर मैं आज आपको थोड़ा वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। ये शुगर फ्री है, इसके अंदर शुगर नहीं है, देख सकते हैं। तो दोस्तों बहुत लोग बोलते हैं मैं हंसता नहीं हूँ वीडियोज़ में, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, एक कफ सिरप है। ये खासकर बच्चों के लिए बच्चों के लिए बनाया गया है। ये इसका रेट है 65 रुपीज़। इसमें शुगर बिल्कुल नहीं है। बहुत से बच्चों को शुगर खाना मना होता है या उनको बहुत ज़्यादा शुगर ना ले, तो उसके कारण ये अगर पीने के बाद बहुत से बच्चों को वॉमिटिंग होता है, उल्टी होती है। लेकिन ये दवा बहुत अच्छा है कफ के लिए। आप देख सकते हैं दवा का नाम है ड्यूरीडक्स। ये रेट है 65 रुपीज़। इसके अंदर जो कंटेंट मैं आपको बता देता हूँ, डेक्स्ट्रोमेथिलोक्लीन है, हाइड्रोक्लोराइड, फिनेथलाइन, हाइड्रोक्लोरिन, नेस्ले सिरप्स है। इसमें शुगर फ्री है। इसके ऊपर पीछे लिखा भी है शुगर फ्री, देख सकते हैं दिख रहा होगा। अब दवा देख लीजिए कैसा है, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक भी कर देना। ये हनी फ्लेवर में है, ठीक है। मतलब थोड़ा शहद जैसा, लेकिन हल्का ही मीठा मीठा है भी नहीं, ना के बराबर, लेकिन एकदम हल्का था, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू सो मच।